कर श्रीन बलिद भूल सांचे दरभार की जय। ओम श्री गणेशाय नमः। ओम वक्रतुंड च विकाशिताश देवी प्रपन्नार्ति हरे प्रसीद प्रसीद माता जगदाखिरस्य प्रसीद विश्वेश्वरि पाहि विश्वम् त्वमेश्वरि देवि चराचरस्य आधारभूता जगतस्त्वमेका महेश्वरूपेण यतः स्थितासि अपां स्वरूपस्थितया त्वयैतत् आप्यायते कृत्समनङ्गवीर्ये त्वं वैश्वविशक्तिरनन्तवीर्यात् विश्वस्य बीजं परमासि माया सम्मोहितं देवि समस्तमेतत् त्वं वै प्रसन्ना भुवि मुक्तिहेतुः विद्यः समस्तास्तव देवि भेदः श्रियः समस्ताः सकला जगत्सु त्वयि कया पूरितमम्भयेत का ते सुधिसव्यपरा परोक्तिः सर्वभूताय दा देवे स्वर्गमुक्ते प्रदायिने त्वं सुरासुरेका वा भवन्तो परमोक्तः सर्वस्य बुद्धिरूपेण जनस्य हृदि संस्थिते स्वर्गापवर्जते देवे नारायणे नमोऽस्तुते कलाकाशादिरूपेण परिणामप्रदायिने विश्वस्य परतो शक्ते नारायणे नमोऽस्तुते सर्वमङ्गलमङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणे नमोऽस्तुते श्रेष्ठदेवि नाशानां शक्तिभूते सनातने गुणाशये गुणमये नारायणे नमोऽस्तुते शरणागतदीनाथ परित्राणपरायणे सर्वस्यार्ति हरे देवि नारायणे नमोऽस्तुते हंसयुक्ताभिमानस्य ब्रह्माणि रूपधारिणि कोशाम्बः शरिके देवि नारायणे नमोऽस्तुते त्रिशूलचन्द्राधीधरे महावृषभवाहिनि माहेश्वरे स्वरूपेण नारायणे नमोऽस्तुते मयूरकुकुटभृते महाशक्तिधरे नले कौमारे रूपसंस्थाने नारायणे नमोऽस्तुते शङ्खचक्र गदाशङ्गृहीत परमायुधे प्रसीद वैष्णवीरूपे नारायणे नमोऽस्तुते गृहीतोग्रमः चक्र दष्टो धृतवसुन्धरे
వరాహరూపిణి శివ నారాయణి నమోస్తుతే. నృసింహరూపేణ అగ్రేణ హంతం దత్యాంతకర్తనే త్రైలోక్యత్రాణ సహితే నారాయణి నమోస్తుతే. కిరీటిని మహావజ్ర సహస్రజ్వలే వేత ప్రాణారేంద్రే నారాయణి నమోస్తుతే. శివదూతే స్వరూపేణ హతజత్త మహాభలే ఘోరూపే మహారావే నారాయణి నమోస్తుతే. దష్టాంకరాలవదనే శిరోమాలా విభూషణే చాముండ ముండమతనే నారాయణి నమోస్తుతే. లక్ష్మీలజ్జే మహావిద్య శ్రద్ధే పుష్టి సురే ధ్రువే మహారాత్రి మహావిద్యే నారాయణి నమోస్తుతే. మేధే సరస్వతి పరే భూతి ప్రాసవితామే నేదేమృతీదేశే నారాయణి నమోస్తుతే. సర్వస్వరూపే సర్వేశే సర్వశక్తి సమన్వితే భయభద్రాహి నో దేవి దుర్గే దేవి నమోస్తుతే. ఏతత్తే వదనం సౌమ్యం లోచనత్రయ భూషణం పాతనః సర్వభీతిభ్యః కాత్యాయని నమోస్తుతే. వ్యాలకరాలమత్యుగ్రం అశేషాసురసూదనం త్రిశూలం వాసనోభీత భద్రకాళే నమోస్తుతే. ఇనశ్రీదేజాసి స్వనేటాపూర్యాచల సాఖండాపాతు నో దేవి పాపభ్యోనసురానవ అసురాసంగరజ్జుల శుభాయ కణమో భవతు చంద్రికే స్వాం నదాభయం రోగాశేషానభాంశుష్టా రుష్టాదు కామాన్ సకలానభేషాన్ శ్రయాంతి ఏతం దయాద్య ధర్మదృషాం దేవి మహాసురాణ రూపేణ బోధాత్మూర్తి కృత్వాచేత్యా విద్యాశాస్త్రేషు వివేకే స్వాదేషు వాకేషు చకాన్య మమాదర్తే మహాంధకార విభ్రామయేతీవ విశ్వం రక్షాశ్రయోదశాలియత్రిమధ్యత్రిశ్వం విశ్వేశ్వరేతం పరిపాశి విశ్వం విశ్వాత్మికాధారీత విశ్వం విశ్వేశవంధ్యా భవతి భవందే విశ్వాశ్రయాయే త్వయి భక్తి నమ్రః దేవీ ప్రసీద పరిపాలనోర్భితే నిత్యం యథా సులభదా ధనునేవ సద్యః పాపాని సర్వజగతాం ప్రశమాం నయాచు ఉత్పాతపాకయనితాం చ మహోపసర్గాన్ ప్రణదానాం ప్రసీదత్తం దేవే విశ్వాసిహారిణి త్రైలోక్యవాసినామిద లోకానామరదా భవ. దేవోవాచ వరదాహం సుర్గణా వరం జన్మన చ సత రామ్రేత్రం వయశ్చాలి జగతామపకారకం దేవాహూతు సర్వాబాధా ప్రశాణం త్రైలోకస్యాఖిలేశ్వరి ఏమేవ త్వయా కార్యం అస్మద్వారి వినాశనం. దేవ్యోవాచ నైవ స్వయంత్రలేపాస్ అష్టావింశతిమే యుగే శుంభోషంభసేవాన్య ఉత్పరిచే మహాసురౌ నందగోపగృహే జాతశోదా గర్భసంభవ తతస్థో నాశయిష్యామి వింధ్యాచరనివాసనే పుణ్యప్రతిరోధేణ రూపేణ వృతవేతరే అవతీర్యహనిష్యామి వ్యపజిత్తా సదానవాన్ వక్ష్యంతా సుతానుగ్రాన్ వ్యపజిత్తా మహాసురాన్
రక్తాఘంటాభిషందే దాడి మే కుసుమోపమా తదో మాం దేవతః స్వర్గమర్తలోకమానవాః స్వవంతో వ్యాపరిష్యంతి సతతం రక్తదంధికాం భూయశతవాశిక్యామనావిష్యామనవసి మునిభిః సంస్తుతా భూమ సంభవిష్యామి యోనిజా తదాశతేన నేత్రాణాం నిరీక్షిష్యామి యన్ముని కీర్తయిష్యంతి మనుజః సదా క్షేమితి మాం తదః తదోహమఖిలం లోకమాతదేహ సమద్భవేః భరిష్యామి సురాశాఖ్యలాభిష్టై ప్రాణధారకైః శాకంబరీతి విఖ్యాతం తదా యాశామహం భువి తత్రిష్యామి దుర్గమాఖ్యం మహాసురం దుర్గాదేవేతి విఖ్యాతం తన్మే నామ భవిష్యతి పునశ్చాహం గదా భీమం రూపం కృత్వా హిమాచలే రక్షాంసి రక్షయిష్యామి మునినాకారణాత్ తదా మా ముని ఆచరే సోషంధ్యానం రమూర్తయః భీమాదేవేతి విఖ్యాతం తన్మే నామ భవిష్యతి యదారుణాకరిత్రే లోకే మహాభాగం కరిష్యతి తదాహం బ్రాహ్మణం రూపం కృత్వా సంఖేషత్వం త్రైలోకసహితార్థాయ భవిష్యామి మహాసురం బ్రాహ్మణేతి యజమానోకా తదా తోషంతి సర్వతః ఇత్తం యదా యదా బాధాదానోక్తా భవిష్యతి తదా తదావతీయాహం కరిష్యామి సంశయం. संकालीन आरती की इस पवित्र वेला में आप सब भक्तों का माँ विभूति के दरबार में अभिनंदन, आप सब का हार्दिक स्वागत. इस समय विश्व के कल्याण के लिए स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती की स्तुति की जा रही है. विश्व के कल्याण में ही हम सब का कल्याण है. इस समय वैदिक मंत्रों द्वारा षोडशोपचार से विधिवत इस दिव्य भाग के अंदर माँ भगवती की पूजा, माँ की अर्चना की जा रही है. ऐसी मान्यता है कि जब माँ भगवती की पूजा होती है, पूजा के समय समस्त देवतागण भी करवत माँ भगवती स्तुति करते हैं. आरती की इस पवित्र वेला में जो भक्तजन भक्ति भाव से एकाग्रचित होकर के विशुद्ध मन से माँ भगवती का ध्यान करते हैं, माँ का नाम स्मरण करते हैं, माँ भगवती की स्तुति करते हैं, माँ भगवती प्रसन्नता पूर्वक उन भक्तों की प्रार्थना को स्वीकार कर करके उन्हें वरदान देती है. आप सभी भक्तजन माँ भगवती के दरबार में विराजमान हैं. आप जो लक्ष्य लेकर घर से चले हैं, उसी लक्ष्य पर अपना ध्यान केंद्रित कर करके भक्ति भाव से माँ भगवती के चरणों का ध्यान करते हुए माँ से प्रार्थना करें. माँ भगवती आप आए हुए शरणार्थ भक्तों की प्रार्थना को स्वीकार कर करके आपको आशीर्वाद दें, आपकी मनोकामना को, आपके मनोरथों को पूर्ण करें. ये आरती की वेला है, बड़ी उत्तम वेला है. इस पवित्र वेला में की भगवती की आराधना, अर्चना, पुण्यकरण, माँ भगवती की स्तुति इसका अक्षय फल होता है. विद्वानों द्वारा आपके कल्याण के लिए, आपके सुख समृद्धि के लिए, आपके बुद्धि के लिए, आपके उन्नति के लिए, आपके दीर्घायु के लिए स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती स्तुति की जा रही है. यह स्तोत्र वास्तव में परम कल्याणकारी हैं, सुख शांति, सुख समृद्धि को देने वाले हैं, धन धन की वृद्धि करने वाले हैं. जो ही भक्तजन भक्ति पूर्वक इन स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती स्तुति करते हैं, माँ की कृपा से, माँ के आशीर्वाद से उन भक्तजनों के जीवन में सदा सर्वदा रिद्धि सिद्धि रहती है. वह भक्तजन, वह साधक जन माँ के आशीर्वाद से जहाँ जहाँ जाते हैं, वहाँ वहाँ उन्हें कार्य में सिद्धि प्राप्त होती है, धन लाभ होते हैं, उनका यश, उनका मान, उनकी कीर्ति बढ़ती है, वह आरोग्यता को प्राप्त होते हैं, दीर्घायु को प्राप्त होते हैं, उनकी कभी अकाल मृत्यु नहीं होती, वह पूर्ण आयु का भोग करते हुए धर्म के मार्ग पर चलते हुए धर्मानुकूल कर्म करते हुए इस माँ जगजननी ने माँ जगदम्बा की आराधना अर्चना करते हुए परम कल्याण को प्राप्त होते हैं. आप सभी अपना ध्यान माँ के चरण में ले जाइए और भक्ति भाव से एकाग्रचित होकर के विशुद्ध मन से इन स्तोत्रों द्वारा माँ भगवती की स्तुति कीजिए. माँ भगवती आप शरणार्थ भक्तों का कल्याण करें, आप सबका
मंगल करें। ध्यान ओम विद्युत धाम सम प्रभावते स्कंधस्थिता कन्यास हस्ता हस्ते क्षत्र चेत विशिखाश शापं जुनंतर जने विभ्रानामनलात्रिकां शशिधरां दुर्जां त्रिनेत्रां भजे ओं त्रिभ्युवाच एवेष्टविषमा नित्यं शोषते यः समाहितः तस्याहं सकलां वादं नाशयिष्याम संशयम् मधुकेटभनाशं च महिषासुरघातनम् एते सन्ति एतद्वत्फलं शुम्भनिशुम्भयोः अष्टम्यां च चतुर्दश्यानवम्यां चैकचेतसः शोषन्ति चैव ये भक्त्या मम माहात्म्यमुत्तमम् न तेषां दुष्कृतं किञ्चित् दुष्कृतोत्था न चापदः भविष्यति न दारिद्र्यं न च वेष्टवियोजनम् शत्रुतो न भयं तस्य दस्युतो वा न राजतः न शस्त्रा न रतो योगा कदाचित् सम्भविष्यति तस्मा ममेतन् माहात्म्यं पठितव्यं समाहितैः श्रोतव्यं च सदा भक्त्या परं स्वसंहृत वंसर्गानि शेषासु महामारी समुद्भवान् तथा त्रयोत्तातमाहात्म्यं समये नम यत्र तपठते सम्मन्नित्यमायतने मम सदा न तल्लि मोक्ष्यामि सान्निध्यं तत्र मे स्थितम् बले प्रदाने पूजायाम् अग्निकाले महोत्सवे सर्वं ममेतचरितम् उच्चार्यं शाभ्यमेव च जानता जानता वापि बले पूजां तथा कृतम् प्रतिशिष्यामृता वन्योमं तथा कृतम् शरणकाले महापूजा कृते या च वासिनी तस्याममेतं माहात्म्यं श्रुत्वा भक्तिसमन्वितः सर्वा बाधा विनिर्मुक्तो धनधान्यसुधान्वितः मनुष्यो मत्प्रसादेन भविष्यति न संशयः श्रुत्वा ममेतं माहात्म्यं तथा चोपत्यः शुभाः पराक्रमं च युद्धेषु जायते निर्वहा पुमान् रिपवः संशयं जाते कल्याणं च प्रवद्यते नन्दते च कुलं पुंसामाहात्म्यमम शृण्वताम् शान्तिकर्मणि सर्वत्र तथा दुःस्वप्नदर्शने गृहपीडासु चोग्रासु माहात्म्यं शृणुयाणम् उपसर्गः शमं जान्ति गृहपीडासु दारुणाः दुःस्वप्नं च नवेति स्म सुस्वप्नमुपजायते बालग्रहाभिभूतानां बालानां शान्तिकारकम् सन्धातभेदे जनेनां मैत्रीकरणमुत्तमम् दुर्वृत्तानाम् अशेषाणां बलहानिकरं परम् रक्षोभूतपिशाचानां पठनादेवनाशनम् सर्वं ममेतं माहात्म्यं मम सन्निधिकारकम् पशुपुष्पार्घधूपे च गन्धदीपे सुलोत्तमैः विप्राणां भोजने होमे प्रोक्षणेयमहर्निशम् अन्ये च अभिवृदे भोगः प्रदाने वत्सरे प्रीतिमे कृते सास्मिन् सकृ सुचरते श्रुते शुरमहति पापानि तथा आरोग्यं प्रयश्यति रक्षां करोति भूतेभ्यो जन्मनां कीर्तना मम युद्धे सुचरतं जन्म दुष्टदैत्यानिर्वहनम् तस्मै श्रुतभ्यम् वयं पुंसां न जायते युष्माभिः स्तुतयो याश याश्च ब्रह्मश्रीकृताः ब्रह्मणा च कृतासु प्रयच्छन्ति शुभामति अरण्ये प्रान्तरेवापि धावाग्ने परिवारितः दशभिरारितः शून्य गृहीतो वा कुशत्रुभिः सिंहव्याघ्रानुयातो वा बहे वा वनहस्तिभिः राज्ञा क्रुद्धेन जाग्रत्य वध्यो वन्द्वगतोऽपि वा आधूनिको वा बाधेन सितः पोते महान्वे पदसूजाभिशस्त्रेषु सङ्ग्रामे विषदारुणे सर्वाबाधासु घोरासु वेदनामृत्युतोऽपि वा
సమర్మమేతరిదం నరో ముంచేత సంకరాత్ సింహాజేశరిన సదా దూరాదేవ పలాయంతే స్మరస్తరిదం మమ త్రిశూర్వాచ భగవతి చండికా చండ విక్రమా పశ్యామేవ దేవానాం తత్ర వాంద్రధీయత తేభి దేవా నిరాతంక స్వాధికారాన్ యథా పురా యజ్ఞభాగ పూజా సర్వే చక్రు వినిహతాలయః దేత్యాశ్చర్యాలేతే శుంభే దేవరిపో యుధి యగద విద్వాంసనే తస్మే మహాగ్రేతుల విక్రమే నిశుంభే చ మహావీర్యే శేషః పాతాళమాయుః ఏం భగవతి దేవీ సా నిత్యాపి పునః పునః సంభూయ కురుతే భూమ జగత పరిపాలనం తైరన్మోహతే విశ్వం సేవ విశ్వం ప్రసూయతే సాజాజరాజ విజ్ఞాన తుష్టా రిద్ధిం ప్రయశ్యతి వ్యాప్తం తేన సకలం బ్రహ్మాండం మనుజేశ్వర మహాకాళ్య మహాకాళ్య మహామారి స్వరూపయ సేవకాయ మహామారి సేవ శ్రీగృహత్రయ శ్రీం కరోతి భూతానాం సేవకాలే సనాతనే భవకాలే జనాం సేవ లక్ష్మీ వృద్ధి విలాగ్రహే సేవాభావే తథా లక్ష్మీ వినాశాయోపజాయతే సుదా సంపూజితా పుష్ప ధూవగంధాది సదా దాది విత్తం పుత్రాశ మతి ధర్మే గతిం శుభం స్తోత్ర శివవాచ శృణో దేవి ప్రవక్ష్యామి కుంజికా స్తోత్రమత్తమం యేన మంత్ర ప్రభావేన చండీ జాప శుభో భవేత్ నా కవచం నర్గల స్తోత్రం కీలకం నా రహస్యకం నా సూక్తం నాపి ధ్యానం చ నాణ్యశ్రవణవాచనం కుంజికా పాఠ మాత్రేణ దుర్గా పాఠ ఫలం భవేత్ హరిర్గుతరం దేవి దేవానామపి దుర్లభం గోపనీయం ప్రయత్నేన స్వయో నేరు పార్వతి మారణం మోహనం వశ్యం సంభోచాటనాదికం పాఠమాత్రేణ సంసిద్ధ కుంజికా స్తోత్రమత్తమం ఓం ఐం హ్రీం క్లీం చాముండాయే విచ్చే ఓం గుం క్లీం జుం సహ జ్వాలయ జ్వాలయ జ్వల జ్వల ప్రజ్వల ప్రజ్వల ఐం హ్రీం క్లీం చాముండాయే విచ్చే జ్వల హంసం లం శంఖ స్వాహ నమస్తే రుద్రరూపిణ్యే నమస్తే మధుమర్జిని నమః కేటవహారిణ్యే నమస్తే మహిషార్దిని నమస్తే శుంభహంత్రేశ శుంభాసురధాకిని యాకృతమిహి మహాదేవి యమం సిద్ధం కరోషి మే అహంకారీ శిష్యరూపాయే హృంకారీ ప్రతిపాలిక హృంకారీ కామరూపిణ్యే బీజరూపే నమస్తే చాముండా చండఘాతి ఏకారీ వరదాయిని విచ్చేషాభేదానిత్య నమస్తే మంత్రరూపిణి ధాం ధీం ధూం ధూర్యే పద్మి వాం ధీం భూం భాగదీశ్వరి క్రాం క్లీం క్రూం కాళికా దేవి శాం క్లీం శుభమే శుభం కురు హుం హుం హుంకార రూపిణ్యే జం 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 భణాదిని భ్రాం భ్రీం భ్రూం భైరవి భద్రే భవానేతే నమో నమః అం కం చం కం తం కం యం షం గ్రీం గుం ఐం గ్రీం హం షం ధిజాగ్రం ధిజాగ్రం త్రోటయ త్రోటయ దీపం కుల్ కుల్ స్వాహా పాం బేం భూం పార్వతి పూర్ణం కాం క్షీం భూం క్షే జయి తథా శాం శ్రీం శ్రూం సప్తశతి దివ్య మంత్రసిద్ధిం కరోష్యమి ఇదం తు కుంజికా స్తోత్రం మంత్రయాగర్తి హేతవే అభక్తైనేవ దాతవ్యం గోపితం రక్ష పార్వతి యస్తు కుంజికయా దేవి హీనాం సప్తశతిం వదే నాతస్య జాయతే సిద్ధి అరణ్యేరోధనం యథా అథ దుర్గాయ పద్ధారాష్టక
नमस्ते शरण्ये शिवे सानुकम्पे नमस्ते जगद्व्यापिके विश्वरूपे नमस्ते जगन्मन्दपादाय नमस्ते जगत्तारिणी दुर्गे नमस्ते जगच्चिन्तमानस्वरूप नमः महाबुद्धिविमानरूप नमः नमः सदानवे नमस्ते जगदारिद्रायुगे नमरे जगतारणि अरणे रणे अरुणे त्रुम जलङ्कटे ोरे सारे भरतां देव भजा त्वमे कागदिरे विने करनो नमः जगारणि नम चन्दे चन्द गण्डिला मत्कन्दा कन्दा शेषत्रुः त्वमे कागदे विघ्न सन्दोह नमरे जगदारणि दुर्गासराधि अनेकाय क्रोधन क्रोधनिष्ठ इरङ्गलम् सुषुमागमे नमरे जगदारणि क्रोधे दुर्गे भीमनादे सदा सुप्रसिद्धि प्रदाते स्वरूप विभुः सन्कालत्रिः रूपे नमस्ते जगत्तारिणि त्रयि दुर्गे शरणि सुराणां नित्यविदधरणा मुनिदवराणां कालिपीडाना नृपतिग्रहकाना दशसारितानां मासे Oh,
सिद्धिर्भवतु मे देवी त्वत्प्रसादास्तु रेश्वरी सचिया ज्योतिर्वली माता तेरी सदा ही जय श्रद्ध मनोर्थ पूर्ण कर्ण वाली माता तेरी सदा ही जय सबको सद्बुद्धि देन वाली माता तेरी सदा ही जय बोलो सच्चे दरबार की जय। तभी ओम शब्द का नाद होगा, तीन बार ओम का उच्चारण किया जाएगा। आप सही भक्त जन भक्ति भाव से हृदय से बाहर निकालते लंबे स्वर से सभी ओम का पाठ करेंगे। माँ से यह प्रार्थना करते हुए कि हे माँ, इन स्तोत्रों द्वारा इन मंत्रों द्वारा जो आपकी स्तुति की गई है, इसे प्रसन्नता पूर्वक स्वीकार करो और हम भक्तों का वरदान दो, हम भक्तों का कल्याण करो। सभी भक्ति भाव से माँ से प्रार्थना करते हुए ध्यान मुद्रा में तीन बार सभी एक साथ ओम का पाठ करेंगे। प्रबंधु वे लोग बड़े भाग्यशाली होते हैं जिन्हें इस देवी की कृपा से माँ के आशीर्वाद से इस प्रकार से धर्म के मार्ग पर चलते हुए धर्मण कुल कर्म करते हुए इस मां जगजननी जगत माता के दरबार में आकर के इस भगवती आदि शक्ति की आराधना करने का पुण्य कर्म करने का सौभाग्य प्राप्त होता है। वास्तव में जे सत्कर्म जे पुण्य जो है जे मनुष्य को सुख देता है, कल्याण को देता है और जब व्यक्ति जो है कुमार पर चल पड़ता है और कुकर्म करते हैं उसका फल जो दुख होता है, कष्ट होते हैं। एक ही परिवार में जब दो जीव उत्पन्न होते हैं, एक जो है सुख को प्राप्त करता है और दूसरा दुख प्राप्त करता है। एक का जीवन सुख में बना रहता है और दूसरे का दुखमय। कारण क्या है? एक ही परिवार में एक ही माँ की कोख से जो है जो जन्म लेकर जीव जो है ऐसे कष्ट का उठाते हैं। तो शास्त्र में कहा है अवश्य भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभम न खेते कर्म जन कोटि सतरपि। बिना भोग्य कर्म जब क्षीण नहीं होते, सबको अपने कर्मों का फल जहीं पर आकर के भोगना पड़ता है, धरातल पर जी। क्योंकि ये पृथ्वी जो है ये कर्म भूमि कर्म स्थली है। तो जहीं पर आकर अपने कर्मों का फल जो है वह भोगना पड़ता है। दो बहनें जो एक ही राजकुल में उत्पन्न होती हैं, एक का जीवन सुख में हो जाता है, एक का दुख में हो जाता है और कितने जन्म लगते हैं उनको जो है मोक्ष प्राप्त करने में। इसी संदर्भ में आपको एक कथा सुना रहा हूं। आप जानते हैं कि माँ भगवती का जागरण होता है, माँ वैष्णो देवी का जागरण होता है। तो जागरण में जो है तारा रानी की कथा की परंपरा है, कथा सुनते हैं उसकी। शास्त्रों में या पुराणों में ऐसा वर्णन तो नहीं है, परंतु ये परंपरा है कि जहां भी माँ का जागरण होता है ये जगजननी जगत माता का, वहां तारा रानी की कथा भी की जाती है। इसकी भी परंपरा है जी। तारा रानी, तारा और रुक्मण जो है जी एक ही कुलमिन का जन्म हुआ। कहते हैं कि तारा देवी रुक्मण जो है महाराज दक्ष के दो पुत्रियां थी
और दोनों बहनें जो हैं बड़ी धार्मिक थी, धर्म पुरोकर्म किया करती थी, भगवान की आराधना करना, जप करना, पाठ करना और विशेष करके भगवती की आराधना, एकादशी का व्रत करना, एकादशी का व्रत करती थी दोनों बहनें जो है, सत्संग करना, कीर्तन करना, भगवती की आराधना करना, तो इस प्रकार से ऐसे दोनों बहनों का नियम था। राजकुल में उत्पन्न हुई और बड़ी धार्मिक थी। कहते कि एक बार जो है रुक्मण जो थी, एकादशी के दिन उसने भूल से तामसिक भोजन कर लिया। जब बड़ी बहन तारा को पता चला तो बड़े क्रोधित हुई कि मेरी बहन होकर के तूने ऐसा किया, जे मनुष्य शरीर पाकर के जे मांसाहारी जे आपने तामसिक भोजन किया, तू तो अवश्य जो है शिवकली बनने के योग्य हो। जे बहुत बड़ा तूने पाप कर दिया है, जे तो बहुत बड़ा अपराध हो गया है तुझसे। जब बड़ी बहन ने ऐसा कहा कि बहुत बड़ा पाप हो गया है, और रुक्मण ने कहा कि बहन इसका कोई उपाय तो बचा, उसकी मन में प्रायश्चित हुआ कि मुझसे भूल हो गई, कोई उपाय तो बतला, इसका उपाय भी होगा, मैं क्या करूं, कैसे जो है इस पाप से मुझे मुक्ति मिलेगी, अपराध तो हो गया मुझसे और कैसे जो मुझे मुक्ति मिलेगी, क्योंकि सत्कर्म जो पुण्य कर्म करते हैं उसका फल सुख होता है, कहीं अपराध हो जाता भूल जाती है तो क्षमा याचना करते हैं, परंतु कई बार जैसे तीर्थ पे आकर के भूल होती है उसका कहीं प्राचीन नहीं होता, किसी ऐसे विशेष दिन में कि व्रत में जो है इस प्रकार भूल हो जाती है। अन्न क्षेत्र कृतम पापम तीर्थ क्षेत्र विनश्यति, तीर्थ क्षेत्र कृतम पापम भज्जल लिपो विनश्यति, अन्न क्षेत्र में किया पाप जो है तीर्थाटन करने से उसका प्राचीन होता है, परंतु तीर्थ क्षेत्र में किया पाप जो उसका प्राचीन तो वज्र के तुल्य हो जाता है। तो रुक्मिण जो है एकादशी के दिन जैसे जब भूल हो गई तांसी भोजन कर लिया, अब बहन ने डांटा है बहुत बड़ा महापाप कर दिए है, तू तो शिवकली बनने के योग्य है। तो ऐसे बच्चन उसके सुनकर के मन में आया कि इसका कोई प्रायश्चित होगा, तो बहन से कहती है इसका कोई उपाय भी होगा, कोई प्रायश्चित होगा, तो उसने कहा त्याग और परोपकार। त्याग और परोपकार जो है उससे पापों का नाश होता है, पुण्य की प्राप्ति होती है, कष्ट दूर होते हैं और जीवन जो सुख में हो जाता है, इसलिए जो है इसका प्रायश्चित यही है बहन कि त्याग और परोपकार। समय बीता, अब जो है तारा जो है वह दूसरे जन्म में जाकर के इंद्र लोक में अवसर हुई, और रुक्मण जो थे जे शिवकली की जोड़नी में चली गई, दूसरा जन्म आ गया, तो शिवकली की जोड़नी में चली गई। अब जो है दुख हो रही है उस जोड़नी में, और दूसरी बहन सुख हो रही है, एक ही कुल में एक ही परिवार में जन्म हुआ था, और किस प्रकार से जिस सारे कर्म भाग्य जो है, कहते हैं कि ये हमारा भाग्य, व्यक्ति बड़ा दुखी होता है कितना परिश्रम भी करता हूँ, अच्छा काम भी करता हूँ, और फिर भी जो है मुझे दुख मिल रहे हैं, अंत में यही कहते अपने माथे पे हाथ लगा करके मेरे भाग्य में यही लिखा है। तो भाग्य का निर्माण करवाने वाले, भाग्य को लिखवाने वाले हम स्वयं हैं, तो इसलिए जैसा कर्म करेंगे उसका फल जो है चाहे किसी भी जोनी में चले जाएंगे उसको भोगने पड़ेगा यहीं आकर के, क्योंकि ये कर्म जो है जो पेशा नहीं छोड़ते कहीं भी चले जाइए। तो इसलिए मनुष्य को सदा सर्वदा धर्म के मार्ग पर चलते, धर्म कोल कर्म करते हुए इस प्रकार सत्कर्म ही करने, कभी किसी का बुरा न करें, भलाई के मार्ग पर चलते हुए भले कर्म करें, बुरे कर्मों का त्याग करें, और शास्त्र भी जो कर्म बतलाए गए हैं उनका अनुसरण करते हुए सत्कर्म करें। बोलो सच्चे दरबार की जय। शिवकल की जोड़नी जो है इसे प्राप्त हुई। कहते हैं कि द्वापर युग में पांडवों ने अश्वमेध महायज्ञ किया, और यज्ञ में जो है 33 करोड़ देव देवताओं को जो है निमंत्रण दिया गया, और उनके साथ जो है दुर्वासा ऋषि को भी निमंत्रण दिया। तो दुर्वासा ऋषि सहित जो है 33 करोड़ देवी देवताओं को जो है निमंत्रण दिया गया यज्ञ में भोजन के लिए, और जब दूत ने दुर्वासा ऋषि से कहा कि इस प्रकार से आपका निमंत्रण ही, 33 करोड़ देवी देवता जो है
यज्ञ में आ रहे हैं, तो दुर्वासा ऋषि ने कहा कि 33 करोड़ देवी देवता जो हैं यहाँ पर आ रहे हैं, तो मैं उस यज्ञ में नहीं जाऊंगा। बोला सच्चे दरबार इनकार कर दिया। दूत ने जाकर बतलाया पांडव से, तो सभी देवताओं ने जो है निमंत्रण स्वीकार किए हैं, परंतु दुर्वासा ऋषि ने ऐसा कहा है। अब जो है कहते हैं वहां पर सभी देवगण 33 करोड़ देवी देवता एकत्रित हुए, उपस्थित हुए वहां पर जो है। जब उन्हें दुर्वासा ऋषि को नहीं देखा तो उन्होंने न आने का कारण पूछा। तब पांडु ने कहा कि अहम के कारण जो हमने तो निमंत्रण दिया, परंतु अहम के कारण जो है वह नहीं आए। यज्ञ हुआ, यज्ञ निर्विघ्नता पूर्वक जब समाप्त हुआ, भोजन का भंडारे का समय हुआ, दुर्वासा ऋषि विचार करने लगे यज्ञ में तो कोई विघ्न आया नहीं, निर्विघ्न पूर्वक जो है बस संपन्न हुआ है और जो है अब भंडारा है। तो इस प्रकार से पांडवों ने जो है आकर के स्वयं मुझे कहा नहीं, तो क्या किया? कहते दुर्वासा ऋषि ने उस समय एक पक्षी का रूपधारण किया, पक्षी का रूपधारण कर करके एक सांप उठा लिया और सांप को लेकर के जो है आप भंडारे में जहां पर भोजन बना हुआ था वो वहां पर जाकर के छोड़ दिया। ऊपर से शाम को जब नीचे छोड़ा और शाम जो था वह भोजन के पात्र में जो जिसमें खीर बनी थी उस पात्र में जो है जा गिरा, परंतु किसी ने देखा नहीं, किसने नहीं देखा। वही दीवार पर यही शिवकली जो है रुक्मण जो है, जो पहला जन्म का रुक्मण का था, राजा की पुत्री थी, अब शिवकली बन करके वही दीवार पर जो है विराजमान थी। केवल मात्र वह शिवकली ही देख रही थी शाम जो है इस भोजन में पड़ चुका है। बड़ा भयंकर शाम था, ऐसा विषधारी जो है शाम जो है। अब जब विचार करने लगी, उसे वचन याद आया अपनी बहन का कि बहन ने मुझे कहा था त्याग और परोपकार से जो है पाप नष्ट होते हैं, त्याग और परोपकार से जो है पाप नष्ट होते हैं। तो उसे अपनी बहन का जो है ये वचन याद आया, तब जो है देखा कि जब भोजन परोसने लगे तो सभी जो कर्मचारी वहां पर आते हैं, इतने शिवकली झट से जो है उसी खीर वाले पात्र में जा गिरी। बोलो सच्चे दरबार की जय। अब कर्मचारी ने झट से उसको निकाला, परंतु खीर बहुत गर्म थी और उसके प्राण अंत हो गए। निकाल तो दिया परंतु उसकी मृत्यु हो गई उसी में। अब जो ने देखा किसने कहा कृष्णलाल गादे कहा गिर गई आकर के, इस प्रकार से अब जो है ये तो भोजन जो है खाने लायक नहीं है। आप देखिए कितने वहां पर लोग वहां पर आए हैं भोजन करने के लिए, और वह भोजन अब दूषित हो गया है, तो उन्होंने कहा इसको गिरा दीजिए। जब गिराने लगे तो बीच में इतना बड़ा भयंकर सांप निकला, उसे देख करके सब देवी देवता जो है कहने लगे इसने जो है शिवकली ने जो है सबकी जान बचाई, कितना बड़ा परोपकार किया है, अपना देह त्याग करके अपने प्राणों की आहुति दे दी और हम सबको बचा दिया। और जब ये भोजन कहते हैं तो सब मृत्यु को प्राप्त होते, इसलिए कितना इसने परोपकार किया है। इसलिए उस समय सभी देवी देवताओं ने जो है उसके लिए प्रार्थना की, ये उत्तम योनि में प्राप्त हो, मनुष्य योनि में जाए और इसे मनुष्य योनि में जा करके फिर मोक्ष की प्राप्ति हो जाए। बोलो सच्चे दरबार की जय। अब जिसका तीसरा जन्म हुआ है शिवकल के उपरांत जो है फिर तीसरा जन्म हुआ। बोलो सच्चे दरबार की जय। तो तीसरे जन्म जो है कहते हैं कि यही जो है रुक्मण जो है यही शिवकल हुई, और शिवकल से जो है फिर जो है मनुष्य जोड़ने में जो है जब इसका जन्म हुआ तो राजा स्पर्श के घर में हुआ। राजा स्पर्श जो है उसके घर में जब पुत्री का जन्म हुआ तो पंत ने बतलाया कि ये कन्या जो है राजन आपके लिए शुभ नहीं है, इसका त्याग कर दीजिए। अब जो उनसे परामर्श कर करके ब्राह्मणों से जो है एक संदूक में उसको बंद किया और वो सारे हीरे ज्वारत गहने जो उसमें डाले गए ऊपर से हीरे ज्वारत से जो है उसको मड़ा गया और बहते हुए जल में छोड़ दिया। कोई इसे पकड़ लेगा इसका पालन पोषण करेगा, ऐसा विचार करके अब राजा ने उसे जल में बहते हुए जल में छोड़ दिया। कहा राजा के घर में जन्म हुआ, ये देखिए पाप कर्म का फल जो है। तो फिर वहां से चली है, चलते चलते जो है बहते हुए जो है किसी भंगी ने उसे देखा बहते हुए संदूक को जो है
और संदूक उठा करके बैल ले आया घर जो है, घर आकर के उसे खोल करके देखा तो बीच में जो है अत्यंत सुंदर कन्या। अब उस भंगी के घर में कोई संतान नहीं थी। अब उस कन्या को जब जो है उसकी घरवाली ने देखा, पत्नी ने देखा, वह इतने खुश हुए, इस कन्या को लेकर अपने गोदी में ले लिया, बड़ा प्यार करने लगी, दुलार करने लगी, गोदी में लेकर के जो है इस प्रकार से जैसे कि उनकी जो है उनका मनोरथ पूर्ण हो गया, उनके घर कोई संतान नहीं थी। अब उसने जो है उसकी पत्नी ने अपने हृदय से उस कन्या को लगाया, अब विचार करने लगी इसका पालन कैसे होगा, दूध कैसे पिलाऊंगी, बच्ची है, नन्ही बच्ची है। तो कहते हैं ऐसी कृपा हुई उस भगवती के जगजननी जगत माता की, उसके स्तन से अपने आप दूध जो टपकने लगा, बच्ची ने दुग्ध पान किया, अब जो उस घर में पालन पोषण हुआ। बोले सच्चे दरबार की जय। उधर जो है वही तारा जो है वह भी राजा की बेटी होकर के उसका विवाह जो है वह राजा हरिश्चंद्र के साथ हुआ अयोध्या में। राजा हरिश्चंद्र के साथ उसका विवाह हुआ तारा का, जिसका नाम हुआ तारामती। और इधर जो है ये रुक्को जो थी, ये रुक्मणी जो है, रुक्मणी जो है यह शिवकली होकर के राजा के घर में पुत्री के रूप उत्पन्न हुई और फिर आकर के पहुंची कहां, एक भंगी के घर में, और वहां जो है इसका पालन पोषण हुआ, बड़ी हुई तो इसका विवाह हुआ। जहां पर विवाह हुआ इसकी सासु माँ जो थी वह राज दरबार में वहां सफाई का काम करती थी। तो माता पिता ने इसका नाम जो था इस जन्म में रुक्को रखा, रुक्को, रुक्मण, छिपकली, फिर रुक्को। और रुक्को जो है विवाह हुआ तो उसकी सास जो थी राज दरबार में वहां सफाई का काम करती थी। कहते कि एक दिन उसकी सासु माँ बीमार हो गई और वह वहां जा नहीं पाए तो उसने बहू को भेजा रुक्को को। रुक्को जब वहां पर गई सफाई करने के लिए तो रानी नहीं, वह रानी जो थी तारामती, वह भगवत के अन्य भक्त थे, उसे अपना पूर्व जन्म जात था और अपनी बहन को पहचान गई इस रूप में कि ये मेरी बहन है, कर्मवश जो है इस प्रकार से ये जहां तक पहुंची। तब वह नीचे बैठी हुई थी तो उसने कहा कि तुम मेरे पास आकर के बैठ। तो उसने कहा देखो मैं तो नीच जाति की हूं, आप जो महारानी हैं, अब तो फिर तो महारानी आपके साथ मैं कैसे बैठ सकती हूं, और फिर मैं हो भी नीच जाति की, ये अच्छा नहीं। तारामती ने कहा कि बहन तू पूर्व जन्म में मेरी बहन थी, छोटी बहन, और तुझसे जो है एकादशी के दिन जो है वह व्रत जो है भंग हुआ, एकादशी का व्रत जो है आपने जो है तामसिक भोजन कर लिया, जिस कारण से जो है तो शिवकल की जोड़ने में गई और वहां से फिर जो है अब जो इस रूप में आई हो, इसलिए पीछे जो बीत चुका वह बीत चुका है, अब आगे का सोच, आगे अपना जन्म सुधार ले, अपना जीवन सुधार ले। तब उसने कहा कि मैं कैसे अपने जीवन का जो है उद्धार कर सकती हूँ। तो उसने कहा भगवती की आराधना कर। बोल सच्चे दरबार की जय। माँ वैष्णो देवी जो है जो सबकी मनोकामना पूर्ण करती है, सबके कार्य सिद्ध करती है, माँ वैष्णो देवी की आराधना कर बस सब मनोरथ पूर्ण करती है। तो दैवी भक्त हुए तब घर जाकर के जाते ही मन्नत की, माँ से प्रार्थना की, माँ मेरे घर में भी संतान सुख दे, मेरे घर में एक बेटा दे दे तो मैं तेरा जागरण करवाऊंगी। बोले सच्चे दरबार की जय। हम मन्नत करते हैं परंतु भूल जाते हैं, माँ की कृपा एक साल के बाद जो है रुक्को के घर में पुत्र हुआ, संतान सुख की प्राप्ति हुई। पांच साल बीत गए परंतु वह मन्नत पूरी की नहीं, सब भूल गई, माँ को भूल गई और इस प्रकार सब कुछ भूल गई। माँ का जागरण भी करवाना है। इस प्रकार चलते चलते जो है छठे वर्ष में जो है बेटा बीमार हुआ, इतना बीमार हुआ, इतनी दुखी होगी, अब क्या करूं, कहां जाऊं। तब अपना दुख सुनाने के लिए वह तारामती के पास गई, रानी के पास गई, बड़ी दुखी हूं, बहन बड़ी दुखी हूं और पुत्र बड़ा बीमार है, बचने की उम्मीद नहीं। तब उसने कहा तेरे से कहीं ना कहीं कोई भूल हो गई है, माँ से प्रार्थना कर, तेरे से कहीं भूल हो गई है। तब उसे याद आया कि माँ से ही मैंने ये संतान मांगी थी और मैंने ही मन्नत की थी जागरण की, परंतु जागरण किया नहीं, मुझसे भूल होगी, अपराध हो गया। फिर माँ से क्षमा याचना की, माँ मुझे क्षमा कीजिए, मुझसे भूल हो गई है, मेरे पुत्र की रक्षा कर,
इसको दीर्घायु कर, इसका कष्ट इसका दुख जो दूर कर। माँ की कृपा से थोड़े समय जल्दी ही वह बेटा उसका ठीक हो गया। अब जो उसके जागरण करवाना है, ब्राह्मण के पास गए जागरण करवाने के लिए, परंतु ब्राह्मण ने इनकार किया कि आपके घर तो जागरण नहीं कर सकते, मंदिर में कर देंगे, बाबर कैसे जा सकते हैं। उसने कहा देखो माँ का जागरण है और माँ के घर में तो सभी समान है, वहां ऊंच नीच कोई नहीं है। तो उन्होंने कहा कि एक शर्त है हमारी, बतलाइए। तो ब्राह्मण ने कहा कि ऐसा है, जागरण करेंगे, हमारी एक शर्त है, यदि रानी तारामती जागरण में आए तो हम जागरण करेंगे। बोलो सच्चे दरबार की जय। तो उसने कहा कि ठीक है, वह सीधी रानी के पास गई, सारी बात बतलाई। तो उसने कहा मैं जागरण में आऊंगी। बोलो सच्चे दरबार की जय। अब उनकी वार्ता कुछ एक नाई जो था वहां पर सुन रहा था, और राजा ने जो है नाई ने राजा को बतला दिया कि रानी इस प्रकार से उस घर में जो है जागरण करने के लिए जागरण में जाएगी। तो राजा मुझे देखने के लिए जो है रात को जब सोने लगे, उसे नींद न आए, तब तारामती ने जो है माँ से प्रार्थना की कि माँ जी पति मेरे पतिदेव सो जाएंगे तो ही जागरण में जा सकते, तेरे जागरण में पहुंच सकती हूँ। तो माँ की कृपा ही राजा तो सो गए गहरी नींद में। अब रानी वहां से चले, अब थोड़ी देर के उपरांत जो है राजा की नींद खुली तो राजा भी पीछे पीछे चल पड़े। बोलो सच्चे दरबार की जय। अब वहां पर पहुंचे, जागरण हो रहे हैं और राजा भी एक कोने में बैठ करके भी जो है जागरण देख रहे हैं क्या क्या हो रहा है वहां पर। जागरण समान जो है समाप्त हुआ, माँ की आरती हुई और आरती के उपरांत सबको प्रसाद वितरित हुआ, रानी को प्रसाद दे दिया। रानी ने प्रसाद को जो है अपनी झोली में डाला, खाया नहीं झोली में डाला। तब सबने कहा कि आपने प्रसाद खाया नहीं झोली में डाल लिया। तो उसने कहा ये प्रसाद तो मैं राजा के लिए लेके जाऊंगी और मुझे खाने के लिए प्रसाद दीजिए। तो उन्होंने जो वहां प्रसाद दिया वह उसने खा लिया और राजा के लिए तो पहले झोली में डाला था। पीछे मुड़ी जब बाहर आई तो देखा राजा साहब खड़े हैं। बोले सच्चे दरबार की जय। राजा ने देखा जी तुमने क्या किया, आपने कोई मर्यादा भी नहीं रखी, इस प्रकार से आपने ठीक नहीं किया, खुद प्रसाद भवन खाया और मेरे लिए मेरा धर्म भ्रष्ट करने के लिए आपने ऐसा कर दिया। और जैसे राजा ने झोली में देखा तो उसमें क्या था, गुलाब के फूल, सुपारी, लौंग, इलायची उसमें पड़े हैं। और ये चमत्कार देख करके राजा बड़े आश्चर्य हुए, सामने देखा मैंने प्रसाद डालते हुए, ये कैसे जो है ये सारे का सारा प्रसाद जो है इस रूम में परिणत हुआ है। अद्भुत चमत्कार देखा, क्योंकि कहते हैं सत्संग में बैठो उससे ही पाप नष्ट होते हैं, सद्बुद्धि आती है और सद्बुद्धि से मनुष्य का जीव का कल्याण होता है। राजमहल में गए, वहां पर जो है राज ने एक और जो है चमत्कार हुआ। वहां पर जाते हुए ज्योत प्रज्वलित करती हैं बिना किसी माचिस के, बिना किसी दिया सलाई के, अद्भुत चमत्कार दिया जाए जो है ज्योत रखी है और जट से जो है जय संकल्प करते हैं। ज्योत जो है जागरण, जब देखिए जागरण जब ज्योत जगाते हैं, अब तो ये है कि दूर से उसको जगाया जाता है, जो अखंड जो प्रज्वलित की जाती है उस समय ज्योत में जागरण में, तो दूर से उसको प्रज्वलित किया जाता है। तो उस समय ज्योत जो थी अपने आप जो है प्रचंड होगी। राज ने ये भी अद्भुत चमत्कार देखा और रानी से कहा कि मैं तो मां के दर्शन करना चाहता हूं, मुझे दर्शन कराइए। तो रानी कहने लगे इसमें जो है त्याग की जरूरत है, राजन त्याग चाहिए, तो बतलाइए क्या त्याग करूं, अपने पुत्र का शीश जो है मां के चरण में चढ़ाइए। राजन ने जो भी त्याग किया और पुत्र का शीश जो है मां के चरण में चढ़ाया, तो कहते हैं कि जगजन्य जगत माता ने जो है साक्षात जो है सिंह पर सवार होकर के राजा को दर्शन किए दिए और उनके पुत्र को जीवित कर दिया। बोलो सच्चे दरबार की जय। फिर जो कहते हैं इसी जन्म में तीसरे जन्म में जो है वह दोनों जो है वह रानी तारामती भी और वह रुक्मण जो है रुक को भी वह मोक्ष को प्राप्त हुई। बोलो सच्चे दरबार की जय। तो भगवती के नाम की महिमा अद्भुत है, एक ही परिवार में जन्म लेने वाले दोनों जो है, दोनों बहनें जो है वह तारा रुक्मण जो है, अब देखिए राजकुल में उत्पन्न हुई थी और एक जो है किस में कष्ट भोगती हुई जो उसने मोक्ष प्राप्त किया है क्योंकि उसके अपने कर्म थे, और दूसरी जो है सत्कर्म करते किस प्रकार से सब प्रकार सुखों को प्राप्त करते हुए उसने मोक्ष प्राप्त किया। और देखिए जन्म एक ही परिवार में और फल दोनों को अलग अलग कैसे,
तो आप बड़ी भाग्यशाली ही माँ के चरण बैठ करके आप भक्तों को भगवती की आराधना करने का सत्संग करने का सौभाग्य प्राप्त हुए हैं। तो मैं निवेदन कर रहा हूँ, सर्वप्रथम श्री मनिंद्र से माँ के चरण भजन प्रस्तुत करेंगे। आप सभी संकीर्तन में सहयोग देना, सब मिलकर बोलना, क्योंकि भजनों के द्वारा भगवती का हम गुणगान करते हैं। अपने हृदय की बात माँ के चरणों में रखते हैं और माँ जो है भक्तों की बात को, उनकी प्रार्थनाओं को सुनती है, उनके दुखों को सुनती है और आशीर्वाद देती है, जिसके आशीर्वाद से उन भक्तों के सभी कष्ट सभी दुख दूर होते हैं, वह सावर से परम कल्याण कल्याण को प्राप्त होते हैं। श्री मनिंद्र जी जय करा शिरावाली सच्चे दरबार की जय। एक तारा एक रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। एक तारा एक रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। ओ एक तारा एक रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। एक तारा एक रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। हो अंतर क्या दोनों ही बहनों में बोलो। अंतर क्या दोनों ही बहनों में बोलो। एक राजकुमारी हो एक भाग्य की मारी। हो एक राजकुमारी हो एक भाग्य की मारी। रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। एक तारा एक रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। साले सभी हाथ खोल कर लगाए गली गाली नहीं। साले की आवाज माँ के दरबार तक पहुँचे। एक बार सही भक्त जन अपने अपने हाथ ऊपर उठा कर सभी माँ के चरणों में अपने अपने हाजिर दीजिए। हाथ सभी ऊपर, माँ भगवती आप भक्ति हाजिर स्वीकार करें, आपके झोलियाँ भरे, आपकी मुरादें पूरी करें, आपका जीवन खुशी से भर देता रहे। बजने लगी शहनाई। हाँ बजने लगी शहनाई घर में, बजने लगी शहनाई। हाँ हाँ जब पैदा हुई तो घर घर बजने लगी शहनाई। हाँ बजने लगी शहनाई। हाँ बजने लगी शहनाई। हाँ हाँ जब पैदा हुई अभागन नदियाँ बीच बहाई। हाँ नदियाँ बीच बहाई। हाँ नदिया बीच बहाई। हाँ एक जब पैदा हुई अभागन नदिया बीच बहाई। हाँ नदिया बीच बहाई। हाँ नदिया बीच बहाई। एक गाए एक रोए एक पाए एक धोए। एक गाए एक रोए एक पाए एक धोए। अंतर क्या दोनों ही बहनों में बोलो। दोनों ही बहनों में बोलो। एक खुशी मनाए एक ठोकर खाए। एक खुशी मनाए एक ठोकर खाए। एक तारा एक रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। एक तारा एक रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। एक तारा एक रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। एक तारा एक रुकमन दोनों ही माँ की पुजारन। एक राजा थन गई ब्याही बन गई महलों की रानी। हाँ बन गई महलों की रानी। हाँ बन गई महलों की रानी। हाँ एक राजा थन गई ब्याही बन गई महलों की रानी। हाँ बन गई महलों की रानी। हाँ बन गई महलों की रानी। हाँ हाँ कुटिया की बनी रोशनी
रानी की नौकरानी हाँ, रानी की नौकरानी हाँ, रानी की नौकरानी हाँ, एक दुनिया की बड़ी रोशनी रानी की नौकरानी हाँ, रानी की नौकरानी हाँ, रानी की नौकरानी हो, एक रानी एक दासी दोनों की आत्मा प्यासी, एक रानी एक दासी दोनों की आत्मा हो, एक रानी एक दासी दोनों की आत्मा प्यासी, एक रानी एक दासी दोनों की आत्मा प्यासी, हो अंतर क्या दोनों ही बहनों में बोलो, अंतर क्या दोनों ही बहनों में बोलो, एक जग नर जाए एक बचन निभाए, एक जग नर जाए वचन निभाए, एक तारा एक रुक्मन दोनों की मांग पुजारन, एक तारा एक रुक्मन दोनों ही मांग पुजारन, एक तारा एक रुक्मन दोनों ही मांग पुजारन, एक तारा एक रुक्मन दोनों ही मांग पुजारन, हो अंतर क्या दोनों ही बहनों में बोलो, विश्वास आपका।